हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू राज मल्होत्रा। आइए सो गाइस, वी आर अबाउट टू स्टार्ट दिस सेशन। सो दिस इज योर फर्स्ट पेज, सेंटर फॉर्म ऑन फार्म लॉज एट भारत बंद पासिस पीसफुली। सो वी हैव टू स्टिल वेट एंड वॉच व्हाट इज गोइंग टू हैपन। वेडनेसडे इज सेइंग टू बी इंपॉर्टेंट डे। ओके, तो आज देखते हैं क्या डिस्कशन इस पे होती है। सो अदर देन दैट देर इज नथिंग मच इंपॉर्टेंट फॉर अस ऑन दिस पर्टिकुलर पेज। सो लेट्स डायरेक्टली मूव टू आर एडिटोरियल पेज नाउ। सो डेंजर ऑफ मिसप्लेस ऑप्टिमिज्म, वी विल बी कवरिंग अप दिस एडिटोरियल। ओके, इस एडिटोरियल को हम लोग जो है यहाँ पे कवर करेंगे। अदर देन दैट, इन स्टैनफोर्ड रैंकिंग होप फॉर इंडियन साइंस। सो वी विल बी लुकिंग अप टू दिस एडिटोरियल ऑल्सो, वट एग्जैक्टली दे आर ट्राइंग टू से। ओके, सो ऑन दिस पर्टिकुलर पेज वी विल बी कवरिंग अप दिस एडिटोरियल, द राइज ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इकोनॉमी। सो वट एग्जैक्टली इज देयर फॉर अस, फ्यूचर प्रोस्पेक्ट्स ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, फ्यू इनसाइट्स हैव बीन प्रोवाइडेड हियर। सो वी विल बी कवरिंग अप दैट। ओके, सो other than that there is nothing much important. okay, on this particular page see nickel lead found in patient's blood. so ek mysterious disease is there. okay, mysterious disease you know is affecting people and we have to still wait and watch what exactly is there in it. okay, uske andar exactly kya hai yahan pe, so still we have to find out. okay, to dekhte hain abhi iske upar kya progress hoga. things are not clear here. okay, it will be long battle TRS. okay, again this the political news is there. okay, ये यहाँ पे एक तरीके से पॉलिटिकल न्यूज़ यहाँ पे रहने वाली है। सप्लाई ऑफ लाइफ सेविंग मेडिसिन अफेक्टेड बाय द मेक इन इंडिया पॉलिसी। ओके, सो ये थोड़ा है यहाँ पे। एंड मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे हैज़ रिटर्न टू द डिपार्टमेंट ऑफ प्रमोशन ऑफ इंडस्ट्री एंड इंटरनेशनल ट्रेड। ओके, दे हैव ऑल्सो पॉइंटेड आउट फ्यू थिंग्स। सो हाउ इट इज़ डिफिकल्ट फॉर रेलवेज एंड अदर मिनिस्ट्रीज टू प्रोक्योर द ड्रग्स। ओके, रेलवे इज ऑल्सो रनिंग फ्यू हॉस्पिटल्स, सो यू शुड बी अवेयर अबाउट इट। ओके, उसके बारे में आपको थोड़ा आइडिया होना चाहिए कि रेलवे भी कुछ हॉस्पिटल्स चलाता है अपने एम्प्लॉयज़ के लिए। सो ऑन दिस पर्टिकुलर पेज देर इज़ नथिंग मच इम्पॉर्टेंट फॉर अस। एंड सार्क नीड्स अ टेरर फ्री मेल्यू विच इज़ वेरी डिफिकल्ट। सो एज यू नो पाकिस्तान इज स्पॉन्सरिंग द टेररिज्म एंड दिस इज़ वन ऑफ द रीजन फॉर द फेलियर ऑफ सार्क। ओके, दिस इज़ वन ऑफ द रीजन फॉर द फेलियर ऑफ सार्क। द सार्क एज एन इफेक्टिव बॉडी as a regional uniting force is highly ineffective because of this particular thing. okay, so our prime minister, he has also stated that the first thing that is important is Pakistan has to shun the terrorism. okay, so how they are supporting the terrorism, that has to be removed. so we won't order any step that will hobble the economy. so supreme court has stated this. we will look into this, what exactly is there for us. okay, iske andar dekhenge exactly kya hai. No joint commemorative stamp with India, says China. so again this is really not good. okay, things would have been better agar aisa kuch cheeze hum log saath mein karte China ke saath. so now this is not good. covid won't delay the Rafale delivery, things will be on time. okay, and we need Rafale on time. okay, so इन चीज़ों को देखते हुए this is a really good development कि Rafale की delivery में कोई भी कमी नहीं आएगी. so on this particular page there is nothing much important for us and like vis-a-vis today. so Afghan civilian dead surged during the Taliban talks. so this is the reality. okay, so Taliban even after getting into the government will they be peaceful? so this is the question mark that everyone is asking. क्या वो एक तरीके से peaceful होंगे? तो इसके ऊपर हमें भी देखना है क्या इसके ऊपर discussion होता है. okay, so other than that let's move here. okay, Teleco urged government to spell out the 5G policy. the panel was formed by the government to explore the implementation of 5G network in India. so now the telecom companies are saying that there should be a policy level decision. okay, policy should be there. so dekhte hain uske andar kya hoga. stakeholder must unite for timely 5G roll out, says Modi. to 5G roll out karne ke liye all the players should unite. okay, this is what prime minister is saying, that even the government department have to support, state department have to support. okay, private firms obviously their cooperation, their coordination will be definitely required. okay, so ye dekhte hain kya yahan pe hone wala hai. and manufacturing services led recovery. okay, SBI has stated something that manufacturing and services sector are going to play a critical role for the recovery of overall Indian economy, and this is what has been pointed out by the SBI. okay, so let's move ahead now. Let's get into the detailed discussion portion. so let's see what exactly is there for us. so Supreme Court on Thursday orally said it would not pass any order that would risk the economy. okay, तो इकोनॉमी को नुकसान पहुंचाने को लेके कोई भी वो काम इस तरीके का ऐसा नहीं करेंगे. सो दिस इशू इज रिगार्डिंग द यूनियन गवर्नमेंट. दे आर सेइंग दैट ब्लैंकेट वेवर ऑफ इंटरेस्ट ऑन डेट ओके बाय ऑल क्लासेस एंड कैटेगरीज ऑफ बोरोवर्स फॉर द मॉरेटोरियम पीरियड वुड मीन फॉर्जिंग एन एस्टिमेट
ओके फॉरगोइंग एन एस्टिमेट ऑफ ओवर 6 लाख करोड़. सो लाइक दिस इज द सी गवर्नमेंट प्रोवाइडेड फ्यू रिलीफ. ओके रिलीफ इन द फॉर्म ऑफ इंटरेस्ट वेवर. सो नाउ द केस इज गोइंग ऑन. सम सेक्शन ऑफ द बिजनेस कम्युनिटी दे आर सेइंग दे ऑल्सो नीड द वेवर. ओके सो नाउ द गवर्नमेंट इज पॉइंटिंग आउट इफ यू आर गिविंग वेवर टू ऑल ऑफ देम देन इट इज गोइंग टू बी डिजास्ट्रस. पूरा का पूरा सिस्टम जो है एक तरीके से खराब हो जाएगा इकोनॉमी का. सो इफ बैंक्स वर टू बियर द बर्डन इट विल बी अनवायबल फॉर देम टू सर्वाइव. अनवायबल हो जाएगा उनका सर्वाइवल. एंड दिस इज व्हाट दे आर पॉइंटिंग आउट. ओके ये पॉइंट आउट कर रहे हैं ठीक है ना. सो बैंक को देखना है और यहाँ पे और ज़्यादा इंपॉर्टेंस बैंक को देनी है. एंड सुप्रीम कोर्ट इज रिकग्नाइजिंग इट. सुप्रीम कोर्ट जो है उसको इंपॉर्टेंट देख रहा है. एंड गवर्नमेंट इज सेइंग दैट डेफिनेटली इट इज गोइंग टू हैव द क्रिपलिंग इफेक्ट. ओके इफ यू आर वेविंग द इंटरेस्ट डेफिनेटली इसका जो है क्रिपलिंग इफेक्ट होगा. आप इंस्टॉलमेंट्स वगैरह चीज़ों पर इम्पैक्ट आएगा. ओके सो दिस डाटा इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो इंटरेस्ट अमाउंट फ्रॉम बोरोवर्स ड्यूरिंग 6 months मॉरेटोरियम वर्कड आउट टू बी 88,000 crore. ओके एंड इंटरेस्ट दैट हैज बीन पेड इज 75,000 crore. सो इफ देर इज अ कंप्लीट वेवर ऑफ 88,000 crore देन यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस थिंग इट विल बी एडिशनल बर्डन. ओके एडिशनल बर्डन जो बढ़ जाएगा बिकॉज बैंक इज पेइंग द इंटरेस्ट. उस टाइम का इंटरेस्ट जो है बैंक पे कर रहा है ठीक है. ये आपको समझना पड़ेगा. ओके सो दैट्स व्हाई इट इज एक्सपेक्टेड सेंटर टू कम अप विद सम रैशनल फाइनेंशियल रिलीफ. कुछ ना कुछ इस तरीके का रैशनल डिसीजन उनको लेना पड़ेगा. ओके एंड इफ यू सी द प्रेजेंट सिनेरियो हेल्थ सेक्टर एंड अदर एरियाज नीड द पब्लिक सेक्टर एक्सपेंडिचर. ओके तो आम लोगों को जिंदगी को बेहतर करने के लिए टू प्रोवाइड देम द लाइवलीहुड द गवर्नमेंट हैज टू स्पेंड. तो गवर्नमेंट के ऊपर ऑलरेडी जो है फाइनेंशियल बर्डन बहुत ज्यादा बढ़ चुका है. ओके सो ये आपको समझना पड़ेगा. एंड द रिलीफ पैकेज दैट हैज बीन अनाउंस्ड इंक्लूडिंग द पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज रिलीफ पैकेज. सो ईच एंड एवरी थिंग इज गोइंग ऑन एंड गवर्नमेंट इज डूइंग इट. ओके गवर्नमेंट वहां पर कर रही है. तो आप देखिए एडिशनल बर्डन कितना ज्यादा गवर्नमेंट के ऊपर पड़ने वाला है अगर ये चीजें ठीक नहीं होती. ओके सो ये आपको समझना है इसके अंदर. एंड दिस हैज बीन पॉइंटेड आउट हियर. ओके सो रेजोल्यूशन फ्रेमवर्क अनाउंस बाय द आरबीआई टुक केयर ऑफ एप्रीहेंशन रेज बाय अबाउट द पॉसिबल डाउनग्रेडिंग ऑफ लोन अकाउंट. ओके ये चीजें जो है एक तरीके से वहां पर आरबीआई ने एड्रेस कर दिया था. ओके एंड द कामत कमेटी सेटअप बाय द आरबीआई हैज रिकमेंडेड फाइनेंशियल पैरामीटर्स फॉर डेट रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ 26 sector. ओके सो 26 sectors वर मेनली अफेक्टेड बाय द कोविड. इट हैज बीन पॉइंटेड आउट मीन्स ऑल द सेक्टर्स नॉर्मली हैव द इम्पैक्ट ऑफ कोविड बट दीज 26 sectors वर आइडेंटिफाइड बाय द कामत कमेटी वेयर द रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ लोन शुड बी डन. ओके सो दिस इज द रिकमेंडेशन दैट यू शुड बी नोइंग एंड यू शुड बी नोइंग अबाउट द कामत कमेटी ऑल्सो. एंड दिस इज हाउ इट इज रिलेटेड टू द रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ लोन्स. ओके सो ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है इसके अंदर. तो स्टेक होल्डर्स मस्ट यूनाइट फॉर टाइमली 5G रोल आउट सेज द प्राइम मिनिस्टर. सो 5G रोल आउट के लिए प्राइम मिनिस्टर ने बोला है कि इफ यू वॉन्ट टू मेक इंडिया ए ग्लोबल हब. ओके डेफिनेटली वी हैव टू अडॉप्ट टेक्नोलॉजी फॉर डिजाइन डेवलपमेंट मैनुफैक्चरिंग. ओके दीज आर द एरियाज ऑन विच वी हैव टू कंसनट्रेट. ओके टेलीकॉम सेक्टर बेसिकली यू नीड टू हैव एन इक्विपमेंट, यू नीड टू हैव द टेक्नोलॉजी, यू नीड टू हैव द डिजाइन एंड यू नीड टू मैनुफैक्चर द कंपोनेंट्स ऑल्सो. ओके सो ये कुछ चीजें हैं जिनके ऊपर आपको ध्यान देना है. एंड प्राइम मिनिस्टर इज सेइंग दैट वी हैव टू वर्क टुगेदर टू फॉर इंश्योरिंग द टाइमली रोल आउट ऑफ द 5G. ओके एंड टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन की बात करें या बाकी चीज़ों की बात करें तो यू नीड 5G एट योर प्लेस. ओके 5G की आपको ज़रूरत है. एंड आर IT मिनिस्टर ही सेइंग दैट वी नीड टू हैव द डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स, डोमेस्टिक इनोवेटर्स. ओके बट यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस थिंग. दे आर सेइंग दैट दे आर ओपन टू फॉरन कैपिटल, दे आर ओपन टू फॉरन इनोवेशन ऑल्सो. ओके एवरीथिंग इज वेलकम बट सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ऑफ द नेशन इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट. ओके सो दैट्स वाई Huawei, ओके द चाइनीज फर्म विच वॉज barred from bidding to establish the 5G network in India. So ये आपको समझना पड़ेगा. And this is one of the reason because we cannot trust the Chinese firms. Safety and security का issue majorly वहाँ पे होता है. Okay. So if you see the statistics, FDI rose 7% in communication and IT sector. Definitely 7% का increase हुआ है FDI में. और दिस इज़ रियली गुड. आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हो कि और भी ज़्यादा FDI जो है यहाँ पे आएगा. ओके सो फॉरन कैपिटल इज़ वेलकम, फॉरन इनोवेशन इज़ वेलकम, बट आपको सेफ्टी और बाकी चीज़ों का भी ध्यान देना है. ओके डिजिटल टेक्नोलॉजी इन चीज़ों का भी ध्यान देना है ताकि वेस्टेड इंटरेस्ट जो है आपकी नेशनल सिक्योरिटी को डैमेज ना कर सके. एंड दिस हैज़ बीन पॉइंटेड आउट हेयर. ओके एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस गोइंग टू प्ले इंपॉर्टेंट रोल बट यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस थिंग. ये किसी की मोनोपली नहीं होनी चाहिए. ओके इफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ओनली फ्यू कंट्रीज आर हैविंग मोनोपली देन डेफिनेटली इट कैन बिकम एन इंस्ट्रूमेंट ऑफ वेपनाइजेशन ऑल्सो एंड दिस इज नॉट गुड फॉर द सेफ्टी एंड सिक्योरिटी ऑफ द अदर कंट्रीज. ओके ये आपको यहाँ पे थोड़ा
जाना पड़ेगा. सो मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज लेड रिकवरी, एसबीआई हैज स्टेटेड दिस. ओके, सो जीएसटी शोड इंप्रूविंग ट्रेंड सिंस सितंबर. फार्म एंड मेटल एक्सपोर्ट स्टे अपबीट, सो देयर आर फ्यू ग्रीन शूट्स जिसकी यहां पे बात की गई है. ओके, रिकवरी इन जीडीपी हैज बीन लेड बाय मैन्युफैक्चरिंग एंड लार्जेस्ट कंपोनेंट ऑफ सर्विस सेक्टर, ट्रेड, होटल्स, ये चीज़ें जो है एक तरीके चीज़ों को अच्छा कर रही हैं. एंड मैन्युफैक्चरिंग हैड मिनिमाइज इट्स लॉसेज बाय 91%. अब हो गया है, चीज़ें अच्छी हो रही हैं, प्रोडक्शन दोबारा से स्टार्ट हो गया है. ओके, एंड जीएसटी रेवेन्यू इतना थोड़ा ज़्यादा था, 1.4% हायर देन द अर्लियर ईयर पीरियड. ओके, ऐसा जो है कुछ पॉजिटिव ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है. दिस इज़ रियली गुड फॉर आर इकोनॉमी. ओके, और लेकिन एक चीज़ आपको समझनी है कि हाउ द स्टेट बोरोइंग इज ऑल्सो इंक्रीजिंग. ओके, दिस इज यू हैव टू अंडरस्टैंड. स्टेट बोरोइंग इंक्रीज हो रहा है मीन्स देर इज persistent stress on their revenue. State governments are not able to get the revenues. Okay, बहुत से areas completely shut पड़े हैं, ठीक है ना, complete revival अभी भी नहीं हुआ है. Okay, so import जो है हमारा कम हुआ है, ठीक है, we have imported less. ओके, ये अच्छी चीज़ है. अदर देन दैट एग्री मेटल वहाँ पे एक्सपोर्ट जो है थोड़ा इंक्रीज हुआ है. ओके, सो दीज आर फ्यू थिंग्स दैट शुड बी नोइंग. सो इंडिया नाउ हैड द फोर्थ लार्जेस्ट फॉरेन करेंसी रिजर्व. ओके, तो फॉरेक्स रिजर्व भी हमारा अच्छा चल रहा है. सो दीज आर रियली गुड थिंग्स. ओके, ये कुछ अच्छी चीज़ें हैं जो हो रही हैं. गवर्नमेंट इकोनॉमिक रिकवरी हाइप ऑफ ट्रैक एंड दिस इज नॉट द टाइम फॉर फिस्कल कंजर्वेटिज्म. सो दिस इज वट हैज़ बीन पॉइंटेड आउट हेयर. हेयर इट इज स्टेटेड दैट फिस्कल कंजर्वेटिज्म मीन्स यू नीड टू हैव द गवर्नमेंट स्पेंडिंग. ओके, गवर्नमेंट स्पेंडिंग तो आपको बढ़ानी पड़ेगी, फिस्कल कंजर्वेटिवनेस रख के काम नहीं चलेगा. बिकॉज प्राइवेट सेक्टर इज नॉट यू नो इन्वेस्टिंग, डिमांड इज नॉट पिकिंग अप. सो इफ यू इंक्रीज द एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट डिमांड कैसे आप इंक्रीज करोगे? एग्रीगेट डिमांड कैन बी इंक्रीज बाय द गवर्नमेंट स्पेंडिंग. गवर्नमेंट स्पेंड करेगी तो एग्रीगेट डिमांड जो है वो इंक्रीज होगा. ओके, सो दिस हैज बीन पॉइंटेड आउट हियर. सो फ्यू स्टैटिस्टिक्स जो है वो यहां पे दी हैं. नो डाउट लॉकडाउन ने हमारी जो है एक तरीके से सिचुएशन खराब कर दी थी. नाउ फ्यू एक्सपर्ट्स वर सेइंग दैट वी विल हैव अ वी शेप्ड रिकवरी मॉडल. ओके, बट इट विल नॉट बी देयर ऑटोमेटिकली. वी हैव टू हैव समथिंग, वी हैव टू डू समथिंग टू मेक श्योर दैट वी शेप्ड रिकवरी जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से हो. ओके, सो वी शेप्ड रिकवरी सिर्फ होने से नहीं होगा, ठीक है ना. सो ये आपको समझना है. ओके, तो इतना ऑप्टिमिस्टिक हमें नहीं होना. सो आपको साथ साथ एफर्ट भी करने पड़ेंगे टू मेक श्योर दैट वी शेप्ड रिकवरी इज वेरी मच देयर ऑन द ग्राउंड. ओके, ये चीज़ हमें जरूर जरूर ध्यान देनी पड़ेगी क्योंकि इसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ज़्यादा हुए हैं. अनएम्प्लॉयमेंट, इनकम लॉस, वो सारी चीज़ें हुई हैं, तो उसको ठीक करने में थोड़ा टाइम लेता है. ओके, टाइम लगता है. तो दिस यू हैव टू अंडरस्टैंड, ठीक है ना. सो दिस इज नॉट टाइम फॉर फिस्कल कंजर्वेटिव्स का टाइम बिल्कुल भी नहीं है ये. गवर्नमेंट को एक तरीके से रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी और गवर्नमेंट को स्पेंडिंग भी अपनी बढ़ानी पड़ेगी. ओके, सो ये आपको चीज़ें हैं जो समझनी है, ठीक है ना. एंड एग्रीगेट परफॉर्मेंस जो है वो एक तरीके से यहाँ पे देखनी है हमें, ओवरऑल कैसी चलती है. ओके, शॉर्ट रन रिकवरी के साइन है बट प्राइवेट कंजम्पशन का डिमांड इतना ज़्यादा नहीं हो रहा पाया है. ओके, सो दैट्स व्हाई पब्लिक सेक्टर जो है उनकी स्पेंडिंग से डिमांड को पुश करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. तो ये चीज़ें हैं जो यहाँ पे बताई गई हैं. ओके, और देखते हैं आगे यहाँ पे कितना इसके ऊपर आगे बढ़ेगा. एंड अदर देन दैट स्टेट गवर्नमेंट का रोल भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है. ओके, सो सेंट्रल गवर्नमेंट इज नॉट स्पेंडिंग एंड इट इज अनदर बैकड्रॉप दैट द स्टेट गवर्नमेंट्स आर ऑल्सो नॉट स्पेंडिंग. ओके, उनके भी एक्सपेंडिचर जो है स्क्वीज हो गए हैं स्टेट गवर्नमेंट्स के. सो दिस इज नॉट गुड. सो सेंटर एंड स्टेट दोनों को यहाँ पे काम करना पड़ेगा. ओके, तो ये चीजें हैं जिसकी वजह से हम जो है अपनी इकोनॉमी को रिवाइव कर पाएंगे एंड दिस इज द वे आउट. ओके, ये चीजें होंगी. ये हाफ हार्टेड स्टिमुलस से काम नहीं चलेगा और ज्यादा हमें जो है स्पेंड करने की जरूरत है. ओके, दिस हैज बीन पॉइंटेड आउट हियर, ठीक है ना. यही चीज जो है यहाँ पे बताई गई है. ओके, लेट्स मूव टू नेक्स्ट. द स्टैनफोर्ड रैंकिंग होप फॉर इंडियन साइंसिस रिगार्डिंग द साइंटिस्ट कुड प्रोवाइड मच नीडेड इम्पेटस इन द बैकड्रॉप ऑफ नेशनल रिसर्च फाउंडेशन प्लान. ओके, सो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमारे यहाँ पे हो गई. सी अर्लियर इंडियन साइंटिस्ट वर वेरी वेल रिनाउंड एंशियंट टाइम में हमारे जो है बहुत अच्छा रोल प्ले किया है. हमने रिसर्च वगैरह बहुत अच्छी चलती थी. ओके, और अभी भी जो है हमें जो है और साइंटिस्ट लेके आने हैं बट उनको इंसेंटिवाइज करना पड़ेगा. ओके, ये कुछ हमें जो है चीज़ों को इंसेंटिवाइज करेगा. प्रेजेंटली जो है वी आर नॉट इन अ गुड पोजिशन. ओके, हमारा कुछ खास कंट्रीब्यूशन होता नहीं है वर्ल्ड ओवर के अंदर. सो दिस यू हैव टू अंडरस्टैंड, ठीक है ना. एंड देर इज अ कंप्लीट यू नो इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है यहाँ पे क्योंकि देर आर फ्यू एरियाज विच इज हैविंग लार्ज नंबर ऑफ साइंटिस्ट. काफी अच्छे साइंटिस्ट आपको मिलेंगे. ओके, कुछ डिसिप्लिन में बिल्कुल भी साइंटिस्ट नहीं मिलने वाले आपको. सो ये इंडिया के साथ एक तरीके से आपको समझना पड़ेगा. ओके, सो 4/5 ऑफ द साइंटिस्ट जो है वो गवर्नमेंट सपोर्टेड इंस्टीट्यूशन से आते हैं. ये रियलिटी है. दैट्स वाई यू कैनॉट रूल आउट द गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन. गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन को आप कंप्लीटली इंडिया के अंदर रूल आउट नहीं कर सकते हो. ओके,
बिकॉज फॉर द ह्यूमन रिसोर्स यू आर स्टिल डिपेंडेंट ऑन दैम. आप गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन पर ही एक तरीके से डिपेंडेंट हो, तो ये आपको समझना पड़ेगा. एंड टू हैव द मोर नंबर ऑफ साइंटिस्ट सो दैट पीपल कैन कम टू योर कंट्री एंड वर्क इन योर यूनिवर्सिटीज, यू नीड टू प्रोवाइड द फ्रीडम, फ्लेक्सिबिलिटी एंड फैसिलिटेशन ऑफ फैकल्टी. ओके, ये आपको करना पड़ेगा. यू नीड टू गिव दैम द पैकेजेस, उनको अच्छे से अच्छे पैकेज आपको देने पड़ेंगे, देन ओनली पीपल विल बी अट्रैक्टेड टूवर्ड्स योर यूनिवर्सिटी. तो अदरवाइज वो ऐसा नहीं आएंगे यहाँ पे. ओके, सो ये आपको समझना पड़ेगा, ठीक है ना. काफ़ी चीज़ें हैं जिसके ऊपर हमें ध्यान देना होता है, ठीक है. और NGOs एंड अदर थिंग, अदर इंस्टीट्यूशन, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन, दे आर ऑल्सो कमिंग अप, दे हैव ऑल्सो यू नो, दे आर ऑल्सो रिसर्चिंग थिंग्स. ओके, सो दिस इज रियली गुड, जो चीज़ें ऐसे हो रही हैं. ओके, और अब गवर्नमेंट लेवल जो है उसको हमें लेके आना है. इंडिया जो है अभी तक लेस देन 1% अपनी GDP का रिसर्च एंड इनोवेशन पे खर्च कर सकता है, करता है. दिस इज नॉट गुड. ओके, इफ यू वांट दैट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अदर लाइक एरियाज जो आपके देश के अंदर प्रोग्रेस करें, जो आपके देश में फ्लरिश करें, सो डेफिनेटली यू नीड टू इंक्रीज दिस स्पेंडिंग. आपको ये स्पेंडिंग जो है बहुत ज़्यादा बढ़ानी पड़ेगी, एंड दिस इज क्वाइट लेस देन 1%. ओके, इफ यू कंपेयर अस विद इज़राइल, US, चाइना, दे आर स्पेंडिंग लार्ज अमाउंट ऑफ मनी, काफ़ी अच्छा जो है अपनी GDP का अमाउंट जो है वो इन पे खर्च करते हैं. ओके, सो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमें देखना है, नेशनल प्रायोरिटीज इनको बनाना पड़ेगा, देन ओनली वी विल बी एबल टू यू नो इसको और अच्छा कर सकेंगे. गवर्नमेंट ने नो डाउट न्यू एजुकेशन पॉलिसी अनाउंस की है, आत्मनिर्भर भारत अभियान अनाउंस किया है. ओके, सो देखते हैं वो रिसर्च के अंदर कितना रोल प्ले कर पाता है. सो वी हैव टू लुक, जस्ट वेट एंड वॉच. ओके, सो थ्री एरियाज नीडेड टू इंटेंशन इफ इंडिया इज बिकमिंग टू द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पावर हाउस ऑफ द वर्ल्ड. ओके, सो यहाँ पे बताया है इन्होंने कि कैसे अगर इंडिया जो है तीन चीज़ों पे ध्यान रखे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का पावर हाउस बन सकता है. यू हैव टू अंडरस्टैंड दिस थिंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग, इसका काफ़ी पोटेंशियल है. ओके, हमारे पास IT इंजीनियर्स बहुत ज़्यादा हैं, एंड प्रेजेंटली इफ यू सी लॉकडाउन इंट्रोड्यूस होने के बाद 13% इंटरनेट कंजम्पशन जो है उसमें इंक्रीज हुआ है. तो दिस इज रियली गुड. ओके, इट मीन्स दैट देर आर गुड प्रोस्पेक्ट फॉर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऑल्सो, बिकॉज डाटा इज गोइंग टू रन द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. ओके, डाटा का एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, एंड वी आर प्रोड्यूसिंग डाटा एट अ लार्ज पेस, बहुत अच्छे पेस पे हम लोग जो है डाटा रिलीज कर रहे हैं. ओके, सो इंडिया काफ़ी अच्छे से भी आगे बढ़ भी रहा है, बट यू नीड टू इंक्रीज योर कैपेसिटी. ओके, कैपेसिटी बिल्डिंग पे अभी हमें काम करना है. यू नीड टू हैव मोर नंबर ऑफ साइंटिस्ट. ओके, नीति आयोग ने एक स्ट्रैटेजी अपनी बनाई है, ठीक है ना, AI फॉर ऑल करके उसका नाम है. यू कैन मैंशन अबाउट दिस स्ट्रैटेजी इन योर आंसर. ओके, हेल्थ केयर, एग्रीकल्चर, एजुकेशन, स्मार्ट सिटीज, इंफ्रास्ट्रक्चर, स्मार्ट मोबिलिटी, ट्रांसपोर्टेशन, वो कुछ एरियाज हैं जहाँ पे जो है उन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इंप्लीमेंटेशन को, एप्लीकेशन को एक्सप्लोर किया है, एंड डेफिनेटली इट इज गोइंग टू हैव द सोशल इंपैक्ट. उसके अच्छे सोशल इंपैक्ट होंगे ही होंगे. ओके, सो ये चीज़ है और ये यहाँ पे इन्होंने बताया है. ओके, सो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक तरीके से सेंटर हमें बनाने पड़ेंगे, इसके ऊपर हमें आगे बढ़ना है. इंडिया नीड टू हैव अ थ्राइविंग स्टार्टअप इकोसिस्टम. ओके, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर जो स्टार्टअप है वो आ सके, बिकॉज इकोनॉमिक इंसेंटिव शुड बी देयर. ओके, बिजनेस करने का उनको एक तरीके से आपको मौका देना ही देना पड़ेगा, तो ये आपको समझना है, ठीक है ना. और अदर देन दैट वी हैव टू मूव अहेड. ओके, डेटा एंड आर्टिफिशियल सर्विसेज आर एक्सपेक्टेड टू हेल्प बूस्ट इंडियाज इकोनॉमिक ग्रोथ. इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ को बूस्ट करने में वो मेजर रोल प्ले करने वाले हैं. ओके, एंड सो एक एस्टिमेट है कि 450 to $500 billion के अराउंड जो है इंडिया की GDP में ये कंट्रीब्यूट करेगा. ओके, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, सो दिस इज रियली गुड, एंड वी आर टारगेटिंग टू बिकम द 5 trillion इकोनॉमी. उसके अंदर भी ये एक मेजर रोल प्ले करने वाला है. ओके, सो ये कुछ चीज़ें हैं जिनकी तरफ हमें ध्यान देना है, ठीक है ना. एंड वी यू हैव टू प्रोवाइड द फंड्स, लोन सिस्टम, लोन एप्लीकेशन प्रोसेसिंग, इन सब चीज़ों को हमें बढ़ाना पड़ेगा. ओके, ताकि आप अच्छे से अच्छे बिजनेस को फैसिलिटेट कर सको. ये होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो है इकोसिस्टम को अच्छा बनाना. ओके, सो ये चीज़ें हैं जिसकी तरफ हमें काम करना है. ओके, वी नीड लाइक वर्कफोर्स अभी और चाहिए यहाँ पे जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में काम कर सके. इवन द पब्लिक सेक्टर यूनिट, दे नीड अ गुड वर्कफोर्स जो कि इसमें काम कर सके. ओके, सो ये कुछ चीज़ें हैं जिसकी तरफ गवर्नमेंट को आगे बढ़ना पड़ेगा. मशीन लर्निंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मोर डेवलपमेंट्स आर ऑल्सो कमिंग अप. ओके, सो डिजिटलाइजेशन का जो लेवल है वो एक तरीके से होगा यहाँ पे, एंड डिजिटल टेक्नोलॉजी का जो यूज़ है वो बढ़ रहा है. द लेवल ऑफ डिजिटलाइजेशन कंटिन्यूज टू बी लो स्टिल इफ यू सी ऑन अ लार्ज स्केल. ओके, अभी भी जो है हमारे यहाँ पे इतना अच्छा नहीं है. सो आने वाले फ्यूचर के अंदर और अच्छा होगा. वी नीड टू हैव मोर बेटर स्ट्रेटजीज, मोर टैलेंट डेवलपमेंट, स्ट्रॉगर पॉलिसीज, इन चीज़ों के ऊपर हमें ध्यान देना है. यू नीड टू प्रोवाइड द इंफ्रास्ट्रक्चर ऑल्सो. सो दैट्स इट फॉर टुडे फ्रेंड्स. सी यू टुमारो, सी यू डे आफ्टर टुमारो. ओके, थैंक यू.